सबसे पहले इंसानी हमदर्दी। हुजूर ने फरमाया मैं यो है रिफ्का फक़द हुरिमल खैर कुल्लहू। जो शख्स दिल की नरमी से महरूम हो गया वो कुल के कुल खैर से महरूम हो। किसी को दुख में देखो और इस पोजीशन में हो कि तुम उसका कोई मदावा कर सको और न करो, फिर तुम चाहे मुफस्सिर हो, मुहद्दिस हो, नेक नहीं हो। तुम आबिद हो सकते हो, जाहिद हो सकते हो, तुम मुफस्सिर हो सकते हो, मुहद्दिस, नेक नहीं हो सकते। फिर किसी को दुख में देखकर आप कांप नहीं उठते, अगर उसकी मदद करने पर कादिर हो और नहीं करते